हैं। नमस्कार, आप सबका यहाँ पर स्वागत है। मैं यहाँ लैंसी चोपड़ा आज आपके सामने एक छोटी छोटी चीज़ों के बारे में जानने के लिए यहाँ पे बैठी हूँ डॉक्टर अजय जैन के साथ कि नॉर्मली हम किन किन चीज़ों से किन किन एक्सपीरियंसेस जो हमारे होते हैं तकलीफ़ों के, उनके बारे में जानते हैं। जैसे कि मैं एक माँ हूँ, मेरी छोटी सी बच्ची है, तो उसके बारे में हमेशा मुझे एक चीज़ रहती है कि बच्चा कभी कभी रात को सोते हुए बहुत स्नोर करता है, बहुत खर्राटे लेता है। तो समटाइम्स इट लुक लाइक थोड़ा सा डरावना भी लगता है कि बच्चा छोटा सा बच्चा है और वो इतने खर्राटे क्यों ले रहा है। तो इस बारे में डॉक्टर साहब से जानेंगे। बच्चे नाक से सांस लेने के लिए ही बने हैं। अगर बच्चों को बोलो मुंह से सांस लो, वो मुंह से सांस ले ही नहीं सकते। दे आर ऑब्लिगेट नेजल ब्रीदर। ओके। सो एक न्यूबॉर्न बच्चा 2-3 दिन का अगर उसको जुकाम हो जाए, नाक बंद हो जाए किसी भी सिक्रीशन से, उसको जोर से खराटे आएंगे और इनफैक्ट ये कई बार लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है न्यूबॉर्न में। जैसे जैसे बड़े होते हो हम शायद यूज्ड टू हो जाते हैं माउथ ब्रीदिंग से, तब चलता है। तो कोई भी चीज़ स्पेशली जो नाक के रास्ते या कोई भी जुबान के रास्ते, सांस लेने के रास्ते में आएगी और वो रुकावट कर रही है तो वो खराटे के रूप में आएगी। तो जो बच्चा 2-3 साल का, जैसा आपने बोला आपकी डॉक्टर है, तो जब जुकाम होगा तो हो सकता है उसके खराटे आते हों। पर बच्चों में एक चीज़ और होती है जो हमेशा रूल आउट करनी चाहिए, स्पेशली इस एज ग्रुप में, वो होती हैं एडेनॉइड्स। एडेनॉइड टॉन्सिल का ही रूप होता है। आप टॉन्सिल मुंह खोल के देख सकते हैं, गले में पीछे और साइड में आपको जो राउंड सी स्ट्रक्चर दोनों तरफ दिखेगी वो टॉन्सिल होती हैं। सेम टॉन्सिल का ही एक रूप नाक के पीछे भी होता है जिसे हम एडेनॉइड बोलते हैं। बच्चों में अक्सर ये एडेनॉइड बढ़ जाते हैं और ये नाक से सांस लेने को प्रभावित करते हैं। तो अगर आपका बच्चा जुकाम नहीं होने के बावजूद भी खराटे मारे तो आपको सबसे पहले उसके ईएनटी डॉक्टर से मिलकर एडेनॉइड रूल आउट कराने चाहिए। ओके सर, जैसे कि आपने ये बताया कि मुंह से खराटा बच्चा नहीं लेता है या बच्चे मुंह से सांस नहीं लेते हैं, मगर क्या ऐसा होता है कि जब बच्चा बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज या बच्चा बहुत जो भी एक्टिविटीज़ अपना कर रहा है उसके रीज़न से वो थकावट के कारण जब वो सोता है तो खराटे लें? हाँ, ये थकावट में खराटे थोड़ा बढ़ जाते हैं, बट बच्चे में ये ट्रुथ नहीं है। आप जितना एक्सरसाइज करोगे नाक उतना खुली रहेगी। तो जो लोग एक्सरसाइज करते हैं तो उनकी नाक खुली रहती है। पर जैसे मैंने कहा, अगर आपका नाक बंद है किसी भी कारण से, या नाक के पीछे एडेनॉइड, टॉन्सिल, या कई बच्चों की टंग फॉल होती है क्योंकि उनका चिन छोटा होता है, तो ऐसे बच्चे अक्सर खराटे लेते हैं। और खराटों से बचने के लिए वो बच्चे उल्टा सो जाते हैं। तो उल्टा सोने से टंग उनका आगे की तरफ आता है तो उनको बेटर ब्रीदिंग होता है। अगर आप पाते हैं कि सुबह उठ के कि तकिए पे थूक पड़ा हुआ है तो आप समझिए कि आपका बच्चा मुंह खोल के सो रहा है और उसको कहीं पे दिखाने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले अगर ये जब होता है, एक माँ बाप सबसे पहले इसको एक पॉजिटिव वे में लें या नेगेटिव वे में लेकर सबसे पहले ईएनटी के पास जाएं? यस, सबसे पहले आप रूल आउट कराइए कि आप, क्योंकि बच्चों में खराटे लेना एकदम अब नॉर्मल हो। हाँ, बड़े लोगों को बोल सकते हैं कि बट जैसा एज बढ़ती है पीपल स्टार्ट स्नोरिंग, पर बच्चों में स्नोरिंग एकदम अब नॉर्मल है। और स्नोरिंग के बहुत साइड इफ़ेक्ट हैं, स्पेशली अगर एडेनॉइड बढ़े हुए हैं इस एज ग्रुप में, लैंसी जिस में आप बात कर रहे हो जिस एज ग्रुप की, तो वहीं पे ही नाक और कान की ट्यूब होती है जिसे बोलते हैं स्टेशन ट्यूब, वो खुलती है। और एडेनॉइड बढ़ने से अक्सर बच्चों को आधी रात वो रोते हैं। अगर आपका बच्चा आधी रात को बिना किसी मतलब के रो रहा है तो सबसे पहले रूल आउट कराइए कि सबसे पहले आप रूल आउट कराइए कि बच्चे के कान में जुकाम का पानी तो नहीं भर गया, बच्चे को कान के कारण तो दर्द नहीं हो रहा है। ओके। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या कुछ खाने पीने का भी इसमें रहता है कि कहीं अगर बच्चा उल्टा सीधा खा रहा है तो क्या वो भी स्नोरिंग में एक ट्रांसलेट होता है? यस, यू आर राइट इन ए वे, बिकॉज आजकल फूड एलर्जी एक नया इशू है। आजकल बच्चे बहुत जंक फूड ले रहे हैं, तो ऐसा पाया गया कि जो बच्चे जंक फूड लेते हैं, टॉफ़ी, चॉकलेट, आजकल हर रोज़ ही किसी बच्चे के फ्रेंड का स्कूल में सेलिब्रेशन है, बर्थडे सेलिब्रेशन है, तो ऐसा कहा गया है कि एडेनॉइड टॉन्सिल वो इन चीज़ों से भी बढ़ सकते हैं। तो ऐसे आप अवॉइड करें कि बच्चों को ज़्यादा जंक फूड ना दें। और दूसरा, बच्चों में ओबेसिटी, बच्चों का में भी वेट गेन एक देखा गया है कि आजकल बच्चे ज़्यादा वेट गेन है क्योंकि ज़्यादा वो टीवी कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हैं, एक्सरसाइज कम होती है। तो ऑफकोर्स डाइट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हैज ए रिलेशन विद द ओवरऑल लाइफस्टाइल ऑफ द किड।
और जिससे उनका नाक बंद हो सकता है। जी, आज हमने कुछ चीज़ों के बारे में जाना है। सबसे पहले ये कि हमारे बच्चे कराटे लेना बिल्कुल अबनॉर्मल है। कभी भी अगर ऐसा होता है तो सबसे पहले अपने ENT डॉक्टर को दिखाएं। दूसरी चीज़ ये कि बच्चों के खान पान की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, तो उनको एक राइट डाइट देना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी चीज़ हमने ये जानी कि जब भी बच्चा बहुत ज़्यादा थकावट हो या कुछ ऐसा हो, उसके बावजूद अगर कराटे ले रहा है तो तब भी इट इज़ अबनॉर्मल, बिकॉज ये बच्चों में नहीं होता है। सो थैंक यू सो मच डॉक्टर, आपने हमें अपना टाइम दिया, बहुत अच्छी जानकारी दी। थैंक यू सो मच फॉर टुडे। थैंक यू, माय प्लेजर।